रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में छाया रणबीर कपूर का एक्स फैक्टर। वो मॉब भी हुए और डैडी कूल रणबीर कपूर ने इस फेस्टिवल में जो कुछ कहा वो हेडलाइंस भी बना रहा है। बट साथ ही हाईलाइट हो गया है रणबीर कपूर का एक्स फैक्टर भी, क्योंकि रणबीर कपूर के अलावा एक ऐसी एक्ट्रेस ने ये फिल्म फेस्टिवल अटेंड किया जिनके साथ कभी रहे थे उनके लिंकअप के रूमर्स। हालांकि अब जब रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर स्टारर लव रंजन की नेक्स्ट फिल्म रिलीज की तरफ बढ़ रही है, तो रणबीर कह रहे हैं कि वो आगे से नहीं बनेंगे किसी रोम कॉम का पार्ट। रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में रणबीर कपूर ने एंट्री ली नेवी ब्लू चेक प्रिंट ब्लेजर में, तो वहीं पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस ने सेम डे इस फेस्टिवल को ग्रेस किया इन अ रॉयल ब्लू वन शोल्डर गाउन, जिसके बाद टिंसल टाउन में हर कोई ये जानने के लिए बेताब है कि क्या हुआ होगा जब आए ये दोनों आमने सामने। ये सवाल इसीलिए जरूरी है क्योंकि यह 2017 में रणबीर कपूर और महिरा खान के लिंकअप रूमर्स जोरों पर रह चुके हैं, और जब रणबीर से पूछा गया उनके रिलेशनशिप स्टेटस से जुड़ा सवाल तो उन्होंने रूमर्स को गलत बता दिया था। I have never been single in my life. Since the age 7, I have always been in a relationship. This is the first time I am single and it's amazing. You have a lot of time for yourself. I am not meeting anybody. The only people you meet are the film industry people, and eventually the only people you start talking to are actresses. वैसे फेस्टिवल में पहुंचते ही रणबीर कपूर मॉब्ड भी हो गए, क्योंकि उनकी झलक पाने के लिए फैंस ने इतना क्रेज दिखाया जो किसी सुपरस्टार को ही मिलता है। वहीं इस फेस्टिवल में फैंस इंटरैक्शंस के लिए उन्होंने मीट एंड ग्रीट सेशन भी अटेंड किया और रिवील किया कि आने वाले दिनों में वो शायद रोम कॉम नहीं करेंगे। रणबीर ने कहा, I don't know. It is probably going to be one of the last romantic comedies I do because I am getting older. अब जब रोम-कॉम का जिक्र छिड़ ही गया है तो बता दे कि रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर स्टारर अनटाइटल्ड फिल्म का नाम एक खास वीडियो के जरिए अनाउंस होने जा रहा है। रिपोर्टेडली वीडियो नेक्स्ट वीक सामने आएगा। सुनने में तो ये भी आया है कि मेकर्स वो खास वीडियो एवतार द वे ऑफ वाटर के साथ थिएटर्स में भी दिखाएंगे। ऐसे में रणबीर कपूर के फैंस को ड्यूरिंग न्यू ईयर वेकेशंस बिग स्क्रीन पर अपने फेवरेट स्टार की झलक देखने का मौका तो मिल ही जाएगा। Get a chance to feature on Zoom TV. हो जा Zoomify.